हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप लोग भी बहुत अच्छे होंगे। तो आज ना मेरा कोई रेसिपी नहीं है, कोई रूटीन नहीं है, बट आज मैं एक चैलेंजिंग वीडियो लेके आई हूँ, स्नीजिंग चैलेंज का। और जो मैंने सुई धागा वाला मैंने वीडियो बनाया था ना, उसमें मुझसे रिक्वेस्ट किया गया था कि मैं स्नीजिंग चैलेंज का वीडियो बनाऊं। तो मतलब जिन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट किया था, पहले तो मैं इनसे सॉरी बोलना चाहती हूँ कि मैंने जो है थोड़ा लेट कर दिया। तो लेट हो गया और अब मैं जो है आज चैलेंजिंग वीडियो बना रही हूँ, बट मैंने पूरा किया। तो लेट तो हो गया है, मतलब काफी दिन हो गया रिक्वेस्ट किए हुए। तो भले लेट हो गया, लेकिन मैं मतलब पूरा करती जरूर, चाहे जब मैं करती, लेकिन मैं पूरा करती। तो आज मैंने सोचा चलो आज जो है ये रिक्वेस्ट पूरा कर देती हूँ। तो मैंने जो है आज स्नीजिंग चैलेंज का वीडियो बनाना चाहती हूँ। तो उसके लिए मैंने जो है रेड चिली पाउडर लिया है, ये देखिए। और ये है साबुत रेड चिली। और ये है थोड़ा सा कुछ पत्तियां, ये देखिए। और ये पत्तियां जो खाते हैं ना, तंबाकू, वही है। तो मतलब जैसे रेड चिली पाउडर वगैरह से स्नीजिंग होती है ना, उसी तरह इससे भी स्नीजिंग होती है। तो मैंने सोचा चलो इसको भी ट्राई करती हूँ। और पता नहीं, मैंने कभी ट्राई नहीं किया है कि होता है नहीं, बट मैंने सुना है, तो मैंने सोचा चलो इसको भी ट्राई करती हूँ। तो देखती हूँ किससे मुझे स्नीजिंग होती है कि नहीं होती है। तो चलिए फ्रेंड्स, पहले मैं शुरू करती हूँ रेड चिली साबुत से। ये देखिए। तो मैं अपना जो है स्टार्ट करती हूँ। तो देखिए होता है कि नहीं मुझे नहीं पता, बट कोशिश तो कर रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। थोड़ा थोड़ा आंख में आंसू आ रहा, बट हो नहीं रहा है। इससे नहीं हो रहा है। ये देखिए आंखों में आंसू आ गए, बट नहीं हो रहा है इससे नहीं होगा। एक बार और कोशिश करती हूँ। कोई फर्क नहीं, केवल आंखों में थोड़ा थोड़ा आंसू आ गया। अब मैं इसे ट्राई करती हूँ रेड चिली पाउडर से, इससे होता है कि नहीं। तो इसको मैंने हाथ में नहीं लिया, मैंने पेपर में लिया है। ये कश्मीरी लाल मिर्च है, वो दूसरा वाला मेरे पास नहीं था, तो इसे मुझे नहीं लगता कि इससे भी होगा। अब इससे ट्राई करती हूँ। ये दोनों से तो नहीं हुआ। बस आंखों में आंसू आ रहा है आ गया इसलिए मैं टॉवल भी लेके आई थी कि अगर होगा तो
अब इससे भी नहीं हो रहा है। इससे भी नहीं होगा। इससे थोड़ा बहुत हुआ, 1-2 बार, मतलब 3 बार हुआ। बट ये जो कश्मीरी लाल मिर्च है ना, ये बहुत मतलब तीखा तो नहीं लगता, इसलिए शायद इससे नहीं हुआ। और इससे थोड़ा बहुत हुआ, तो एक बार और कोशिश करती हूँ। अब इससे भी नहीं हो रहा है। बस आंख में नाक में तो पानी आ गया। इससे भी नहीं हो रहा है। नहीं हो रहा है इससे भी। तो बस फ्रेंड, मैंने 3 चीजों से ट्राई किया। एक लाल मिर्च पाउडर, वो भी कश्मीरी था, उसे मुझे नहीं लगता कि किसी को भी स्नीजिंग होगी, क्योंकि उसमें तीखापन नहीं होता है। और एक साबुत लाल मिर्च था, तो इससे भी मुझे नहीं हुआ। और थोड़ा बहुत मुझे इस पत्ते से हुआ है। तो बस मैंने कोशिश की और मुझे एक ही चीज से हुआ है, स्नीजिंग। तो बस अब मुझे स्नीजिंग नहीं हो रहा है, बस लग रहा है जैसे नाक में आंख में पानी भर गया है कितना सारा। तो बस मेरी वीडियो इतनी थी फ्रेंड्स। अगर वीडियो थोड़ा भी पसंद आए ना तो प्लीज लाइक कर देना और शेयर कर देना, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना। तो बस मैं अपने वीडियो का एंड यहीं पे करती हूँ। बाय बाय फ्रेंड्स।